सर्दियाँ आ चुकी हैं, कोल्ड कप तो लगा ही रहता है बच्चों को खासकर, तो इसके लिए एक रेसिपी मैं लेके आई हूँ बेसन का सीरा। चलिए बनाते हैं। एक कढ़ाई लेंगे, उसमें 1 टेबलस्पून देसी घी डालेंगे। 1 टेबलस्पून मैंने बेसन लिया है। बेसन और घी को अच्छे से मिक्स करेंगे। हम लगातार अपने बेसन को भूनेंगे, तब तक भूनेंगे बहुत अच्छी खुशबू और कलर चेंज नहीं हो जाता है। हम लगातार चलाते हुए भूनेंगे। बेसन का सीरा बहुत हेल्दी होता है। अगर आपके बच्चों को कोल्ड कफ हो गया तो आप सोने से पहले बना कर दीजिए, उनको बहुत आराम मिले, क्योंकि उनको बहुत दिक्कत होती है, वो भी सर्दियों में खासकर। देखिए बेसन का कलर चेंज हो चुका है। अब हम गर्म पानी डालेंगे, 1.5 कप पानी यूज़ करेंगे हम लगातार चलाते हुए। अब पानी को हम इकट्ठा नहीं डालेंगे, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा करके हम डालेंगे। जिससे अगर हम इकट्ठा डालेंगे तो लम्स पड़ जाएंगे, तो फिर निकालना बहुत मुश्किल है। इसलिए आप थोड़ा थोड़ा करके ही पानी डालिए, जैसे मैं डाल रही हूँ, और अच्छे से हम मिक्स करेंगे लगातार चलाते हुए। देखिए मैंने धीरे धीरे मैं पानी डाल रही हूँ। आप बिल्कुल सेम ऐसे ही बनाइए, आपका शीरा बहुत ही अच्छा बनेगा। देखिए अब पानी भी बॉयल होने लगा है। अब इसमें हम जैगरी डालेंगे। 2 टेबलस्पून के आसपास मैंने जैगरी लिया है। जैगरी से ही बनाई, जैगरी से बहुत अच्छा टेस्ट, और कफ और कोल्ड के लिए तो बहुत अच्छा है जैगरी। लगातार चलाते हुए हम जैगरी को मिक्स कर, आप थोड़ा सा अगर खड़ा भी डाल दियो, बड़ा भी डाल दो, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि वो घुल जाएगा। लगातार चलाते हुए अच्छे से मिक्स करेंगे। हम अपने शीरे को 7 से 8 मिनट तक बिल्कुल लो से मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे, बिल्कुल धीरे धीरे। देखिए बॉयल होने लगा है। अब हम थोड़े से नट्स डालेंगे। मैंने 4 कैशू, 4 आलमंड और 5 मैंने ब्लैक पेपर लिए। ब्लैक पेपर बहुत हेल्दी होता है हमारे नेक के लिए। हम ग्राइंड करके ही डालेंगे। फिर अच्छे से मिक्स करेंगे, बस 1 मिनट के लिए हम पकाएंगे। बस हमारा बेसन का सीरा रेडी हो गया है। आप अपने हिसाब से, आपको गड्ढा खाना या पतला खाना, आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। देखिए रेडी है। अब थोड़ा सा हम इसमें प्लेटिंग करेंगे। ये देखिए बहुत हेल्दी लग रहा है ना। थैंक यू फॉर वॉचिंग।